ਆਇਆ ਸੀ। ਆਓ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਲੈਕਚਰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰੀਕਾਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਓ ਵਾਟਰ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਕੁਝ ਟਰਮਸ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੰਬਾਈਬਿਸ਼ਨ, ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ, ਆਸਮੋਸਿਸ। ਸੋ ਇੰਬਾਈਬਿਸ਼ਨ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਓ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦ ਐਬਜ਼ੋਰਪਸ਼ਨ ਆਫ ਵਾਟਰ ਬਾਏ ਅ ਸਬਸਟਾਂਸ ਵਿਦਆਊਟ ਫਾਰਮਿੰਗ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ। ਜਦੋਂ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਨਾ ਬਣੇ ਲੇਕਿਨ ਸਬਸਟਾਂਸ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਕਰ ਲਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਸ ਇੰਬਾਈਬਿਸ਼ਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਿਓ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ। ਵਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ? ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਲਿਕੁਇਡਸ, ਗੈਸਿਸ ਐਂਡ ਸੋਲਿਊਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਫਰੋਮ ਹਾਇਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਲੋਅਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ। ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਲੋਅਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਣਾ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਬੱਚਿਓ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਿਓ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਸਮੋਸਿਸ। ਆਸਮੋਸਿਸ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਸੋਲਵੈਂਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ। ਸੋਲਵੈਂਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਮੀਨਸ ਵਾਟਰ। ਸੋ ਫਰੋਮ ਡਿਲਿਊਟ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਟੂ ਦ ਕੰਸੈਂਟਰੇਟਿਡ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵੈਨ ਦ ਟੂ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨਸ ਦੇ ਆਰ ਸੈਪਰੇਟਿਡ ਬਾਈ ਮੀਨਸ ਆਫ ਸੈਮੀ ਪਰਮੀਏਬਲ ਮੈਂਬਰੇਨ। ਜਾਂ ਬੱਚਿਓ ਇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਸੋਲਵੈਂਟ ਔਰ ਵਾਟਰ ਫਰੋਮ ਇਟਸ ਹਾਇਰ ਕੈਮੀਕਲ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟੂ ਇਟਸ ਲੋਅਰ ਕੈਮੀਕਲ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਵੈਨ ਦ ਟੂ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨਸ ਆਰ ਸੈਪਰੇਟਿਡ ਬਾਈ ਮੀਨਸ ਆਫ ਸੈਮੀ ਪਰਮੀਏਬਲ ਮੈਂਬਰੇਨ। ਸੋ ਬੱਚਿਓ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮੇਨਲੀ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸਾਡਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਤੋਂ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ। ਵਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ? ਇਹ ਟਰਮ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਬੱਚੋ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਕੋਇਨਡ ਬਾਏ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਨੇਮਡ ਐਸ ਮੇਅਰ। ਵਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ? ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਲਿਕੁਇਡ, ਗੈਸਿਸ ਔਰ ਸਲਿਊਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਫਰੋਮ ਦੇਅਰ ਹਾਇਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਲੋਅਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ। ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਕਿੱਧਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਡਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਕਿੱਧਰ ਵੱਲ ਮੂਵ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ? ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਘੱਟ ਹੈ। ਸੋ ਬੱਚੋ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਿਆ ਹੈ। ਵਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ? ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਐਗਜ਼ਰਟਿਡ ਬਾਈ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਆਫ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਟੂ ਡਿਫਿਊਜ਼ ਫਰੋਮ ਏਰੀਆ ਆਫ ਹਾਇਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਦ ਏਰੀਆ ਆਫ ਲੋਅਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ। ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਦੀ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਫਿਊਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈ ਹਾਈ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੋਅਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਈਏ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਰਟ ਟਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? DPD। ਵਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ? ਅਮਾਊਂਟ ਬਾਏ ਵਿੱਚ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆਫ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਲੋਅਰ ਦੈਨ ਦੈਟ ਆਫ ਇਟਸ ਪਿਓਰ ਸੋਲਵੈਂਟ ਇਜ਼ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ। ਉਹ ਅਮਾਊਂਟ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦਾ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਸ ਤੋਂ? ਪਿਓਰ ਸੋਲਵੈਂਟ ਤੋਂ। ਉਸ ਨੂੰ ਬੱਚੋ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ। ਹੁਣ ਬੱਚੋ ਪਿਓਰ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਓਰ ਸੋਲਵੈਂਟ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮੈਕਸੀਮਮ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਦਾ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਘੱਟਦਾ ਕਦੋਂ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸੋਲਿਊਟ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਪਿਓਰ ਸੋਲਵੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸੋਲਿਊਟ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ? ਵਾਟਰ ਦਾ ਘੱਟ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਰਿਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆਫ ਵਾਟਰ ਇਨ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਓਵਰ ਇਟਸ ਪਿਓਰ ਸੋਲਵੈਂਟ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੱਚੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਸ ਡਿਫਿਊਜ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡੈਫੀਸਿਟ। ਇਸ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਕਾਲਡ ਐਸ ਸਕਸ਼ਨ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੈਲਿਊ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਉਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਸਮੋਸਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਬੱਚੋ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਂਡੋਸਮੋਸਿਸ ਐਂਡ ਐਕਸੋਸਮੋਸਿਸ। ਐਂਡੋਸਮੋਸਿਸ ਕਿਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਸੈੱਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਐਂਡੋਸਮੋਸਿਸ। ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਸੈੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੱਚੋ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਸ ਐਕਸੋਸਮੋਸਿਸ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੈੱਲ ਨੂੰ ਹਾਈਪਰਟੋਨਿਕ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਹਾਈਪਰਟੋਨਿਕ ਮੀਨਸ ਮੋਰ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਸੋਲਿਊਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਐਂਡ ਲੈਸ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਸੋਲਵੈਂਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ। ਹੁਣ ਬੱਚੋ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸੈੱਲ ਨੂੰ ਹਾਈਪਰਟੋਨਿਕ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਹਰ ਕੀ ਹੈ? ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਕਿਹਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ? ਸੋਲਿਊਟ ਦੀ, ਸੋਲਵੈਂਟ ਦੀ ਘੱਟ ਹੈ। ਤਾਂ ਪਾਣੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸੋਲਵੈਂਟ ਕਿੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ? ਸੈੱਲ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਸੋ ਪਾਣੀ ਸੈੱਲ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏਗਾ, ਐਕਸੋਸਮੋਸਿਸ ਹੋਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ
सैल नूं हाइपोटोनिक सोल्यूशन विच रखदे आ। हाइपो मीन्स लैस कंसेंट्रेशन ऑफ सोल्यूट एंड मोर कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स। सो बच्चो की होएगा, ऑस्मोसिस की कहती है कि सॉल्वेंट पार्टिकल्स की मूवमेंट होनी है कितों, जिथे सॉल्वेंट पार्टिकल्स ज़्यादा ने टू द एरिया वेयर सॉल्वेंट कंसेंट्रेशन इज लैस। सो जदों असी एक सैल नूं हाइपोटोनिक सोल्यूशन विच रखदे हैं ता एंड ऑसमोसिस प्रोसैस हुंदी है। सो ड्यू टू एंड ऑसमोसिस जो पानी अंदर जाना शुरू हो गया सैल दे अंदर ता की हुंदा है, टर्गर प्रेशर पानी एबजॉर्ब करन दे नाल सैल दा जड़ा बच्चो टर्गर डिवेलप होएगा और टर्गर प्रेशर जड़ा है दैट विल इनक्रीज। सो ओ बार वाल नू प्रेशर पाएगा, सैल वॉल एग्जर्ट्स ता सैल वॉल की करेगी ता टर्गर प्रेशर दे अगेंस्ट वॉल प्रेशर एग्जर्ट करेगी। सो सैल वॉल जड़ी है दैट एग्जर्ट्स वॉल प्रेशर अगेंस्ट टर्गर प्रेशर। सो इट मीन्स टर्गर प्रेशर इज ऑलवेज इक्वल टू वॉल प्रेशर। हुन बच्चों असी देखिए कि केड़ी फोर्स रिस्पॉन्सिबल है फॉर द एंट्री ऑफ वाटर, दैट इज डीपीडी डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट जड़ी असी गल की इज इक्वल टू ऑस्मोटिक पोटेंशियल माइनस वॉल प्रेशर। वॉल प्रेशर इज इक्वल एंड अपोजिट टू टर्गर प्रेशर, तो यह होर किस तरह हो सकता है, डीपीडी इज इक्वल टू ओपी माइनस टीपी। सो अमाउंट बाय विच द डिफ्यूजन प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन इज लोअर दैन दैट ऑफ इट्स प्योर सॉल्वेंट इज डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट। हुन असी देखिए किस तरह पानी जड़ा है वह जा रहा है, प्रेशर पोटेंशियल इज द टेंडेंसी ऑफ वाटर टू मूव इन रिस्पॉन्स टू प्रेशर। सो टर्गर प्रेशर जड़ा है दैट इज़ एन इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रेशर ऑन वाटर इन सेल्स। जो बच्चों पानी चला गया और वॉल्यूम वधना शुरू हो गया तो अनु नज़र आ रहा है कि टर्गर प्रेशर दे कारण वॉल दे उपर सैल वॉल दे उपर प्रेशर पै रहा, तो सैल वॉल भी इक्वल एंड अपोजिट जड़ा है प्रेशर पा रही है सैल दे उपर टर्गर प्रेशर दे अगेंस्ट। सो वॉल प्रेशर दैट सैल वॉल पुशिज बैक विद इक्वल एंड अपोजिट फोर्स। सो ए इनसाइड ऑफ सैल है, ए की है दिस इज द आउटसाइड ऑफ सैल। सो अंदरों प्रेशर कितने पिया सैल वॉल दे उपर, ते वॉल भी की कर रही है इक्वल एंड अपोजिट प्रेशर लगा रही है। सो टर्गर प्रेशर इज ऑलवेज इक्वल टू वॉल प्रेशर। हुन बच्चों असी मेजर टर्म देखिए दैट इज द वाटर पोटेंशियल। वट इज वाटर पोटेंशियल, काइनेटिक और फ्री एनर्जी possessed by molecules is chemical potential. Kinetic energy kaade karan hundi hai due to motion. So bachcho molecules di jadi kinetic energy hai that is the chemical potential. Hun assi gal kar kaadi kar rahe hain water potential di. So chemical potential of water, pani de chemical potential nu assi ki kehne hain water potential. Chemical potential kya hai, movement karan मॉलिक्यूल्स मूव कर दें एक जगह तो दूसरी जगह पे, सो ओ की होगी दैट इज द काइनेटिक एनर्जी ड्यू टू मोशन। सो द काइनेटिक और फ्री एनर्जी पोजेस्ड बाय मॉलिक्यूल्स इज केमिकल पोटेंशियल, लेकिन पानी दे केमिकल पोटेंशियल नु असी की कहने हैं दैट इज कॉल्ड एज वाटर पोटेंशियल। सो बच्चों ये भी याद रखना है कि वाटर पोटेंशियल जड़ा है प्योर वाटर दा दैट इज ऑलवेज मैक्सिमम, ओ की हुंदा है ज़्यादा हुंदा है हमेशा ही प्योर वाटर दा, जिद विच कोई भी सॉल्यूट नहीं मिक्स किता होया, वो सॉल्यूशन नहीं बनया, ता वाटर पोटेंशियल प्योर वाटर दा बच्चों की हुंदा है दैट इज मैक्सिमम एंड इट्स वैल्यू एट नॉर्मल टेंपरेचर एंड प्रेशर इज जीरो। ते नॉर्मल टेंपरेचर ते प्रेशर दे विच इस दी वैल्यू कितनी हो जाती है जीरो। सो वाटर पोटेंशियल एक सॉल्यूशन दा क्या है, वाटर पोटेंशियल ऑफ सॉल्यूशन इज डिफरेंस इन फ्री एनर्जी काइनेटिक एनर्जी ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन सॉल्यूशन एंड दैट इन प्योर स्टेट। सॉल्यूशन विच ओ मॉलिक्यूल्स दी की मूवमेंट है, ओदी उन्हां दे कोल केड़ी फ्री एनर्जी है या काइनेटिक एनर्जी है एज कंपेयर टू दैट इन द प्योर स्टेट। आपां पहले ही गल कर चुके हैं कि प्योर वाटर दे विच वाटर पोटेंशियल जड़ा हुंदा है ओ की हुंदा है मैक्सिमम हुंदा है, ते ए जड़ा डिफरेंस हो गया ड्यू टू द मिक्सिंग ऑफ सॉल्यूट इन सॉल्वेंट उदो की बन गया बच्चों सॉल्यूशन बन गया। सो ए जड़ा डिफरेंस क्रिएट होया इन द फ्री एनर्जी ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन सॉल्यूशन एंड फ्री एनर्जी ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन
प्योर सॉल्वेंट और प्योर वाटर. सो इस नूं असीं ए की है दैट इज़ द वाटर पोटेंशियल. सो वाटर पोटेंशियल ऑफ एनी सॉल्यूशन हैज़ नैगेटिव वैल्यू. जदों असीं उस विच सॉल्यूट मिक्स कर दिता तां बच्चों किसी भी सॉल्यूशन दा जिहड़ा वाटर पोटेंशियल है उहदी वैल्यू की हो जानी है, नैगेटिव हो जानी है. आपां पहलां ही कह के चुके हैं कि प्योर वाटर दा जिहड़ा वाटर पोटेंशियल है दैट इज़ मैक्सिमम एंड इट्स वैल्यू एट नॉर्मल टैंपरेचर एंड प्रैशर इज़ जीरो. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪਿਓਰ ਵਾਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਲਿਊਟ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਬੱਚੋ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਦੈਟ ਵਿਲ ਬਿਕਮ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹੋ ਜਾਏਗਾ. ਐਂਡ ਵਾਟਰ ਵਿਲ ਆਲਵੇਜ਼ ਮੂਵ ਫਰੋਮ ਹਾਇਰ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟੂ ਦ ਏਰੀਆ ਆਫ ਲੋ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ. ਇਹ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹਾਇਰ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਤੋਂ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏਗਾ, ਏਰੀਆ ਆਫ low water potential. Means ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ less negative state ਤੋਂ ਬੱਚੋ more negative state ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ. ਜੇ ਹੁਣ value for example minus 1000 ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ, minus 2000 ਵੱਲ. So that is water always move from higher water potential, higher water potential to the area of low water potential. That means from less negative to more negative state. So that is the water potential. अच्छा बच्चों हुण असीं देखिए कि water potential नूं असीं किस तरह measure करते हैं. mainly measurement unit जिहड़ा है water potential दा, that is pascal या bars दे विच इस नूं मापिया जांदा है. और इस नूं बच्चों represent करन नाल कीता जांदा है, तुहानूं नज़र आ रहा है slide दे विच, that is psi, psi इहनूं psi पढ़िया जांदा है. ते इह जिहड़ी है ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਸਿੰਬਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਡਿਨੋਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਨੂੰ. ਅਤੇ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਮ ਟੋਟਲ ਹੈ ਬੱਚੋ ਆਫ ਸੋਲਿਊਟ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਂਡ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ. ਸੋ ਦੇਖੀਏ ਆਪਾਂ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਕੀ ਟਰਮਸ ਨੇ, ਸੋਲਿਊਟ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕੀ ਹੈ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਿਆ ਹੈ. ਸੋ ਫਸਟ ਇਜ਼ ਸੋਲਿਊਟ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ, ਅਮਾਊਂਟ ਬਾਏ ਵਿੱਚ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਜ਼ ਰਿਡਿਊਸਡ ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ सोल्यूट्स. मैं पहला भी बच्चों कहा कि जड़ा प्योर वाटर है उसका वाटर पोटेंशियल हमेशा ही मैक्सिमम हुंदा है, बहुत ज़्यादा हुंदा है, हाई हुंदा है. लेकिन जदों असी इस दे विच की मिक्स कर दें, सोल्यूट मिक्स कर दें, जिवें नमक है या चीनी है कि ने सोल्यूट ने, जदों असी इस दे विच सोल्यूट मिक्स कर दें तो वाटर पोटेंशियल की हो जाता बच्चों, घट जाता है. वह अमाउंट जिस दे नाल वाटर पोटेंशियल घट जाए कादे कारण, ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ सोल्यूट्स, उस नूं बच्चों असीं की कहने दैट इज कॉल्ड एज सोल्यूट पोटेंशियल. की कहा जाता है, सोल्यूट पोटेंशियल, एंड इट इज रिप्रजेंटेड बाय साई. पैर विच बच्चों की लिखा होया है एस, स्मॉल एस. सो साई एस नाल असीं इस नूं रिप्रजेंट करते हैं सोल्यूट पोटेंशियल. नैक्सट इज प्रैशर पोटेंशियल. जड़ा है प्रैशर पोटेंशियल क्या है बच्चों, दैट ऑपरेट्स इन प्लांट सैल इन द फॉर्म ऑफ वॉल प्रैशर. आपां हुण ही पढ़ के चुके हैं, हुण ही आपां डिस्कस किया है कि जदों पानी अंदर जाता है तो सैल की हो जाता है, दैट बिकम्स टर्जिड. एक की हो जाता है, स्वोलन अप हो जाता है. तो इस दे अंदर प्रैशर जिहड़ा डिवेलप हुंदा है दैट इज द टर्गर प्रैशर. सो ये टर्गर प्रैशर जदों सैल फुल गया, स्वेल अप हो गया, तो वह की करेगा, वह बाहर वाल नूं धक्केगा, तो वह प्रैशर किस दे उपर पैना है, वॉल दे उपर पैना है, सैल वॉल दे उपर पैना है. और सैल वॉल बच्चों की करती है, इक्वल एंड अपोजिट प्रैशर पाती है सैल दे उपर ता कि वह फटे ना. सो ये जड़ा प्रैशर है, इस प्रैशर नूं असी की कहने, जड़ी सैल वॉल एग्जर्ट करती है उसनों असी कहने वॉल प्रैशर. सो इट प्रैशर पोटेंशियल दैट ऑपरेट्स इन प्लांट सैल इन फॉर्म ऑफ वॉल प्रैशर. तो बच्चों इहदी जड़ी वैल्यू है दैट इज ऑलवेज पॉजिटिव and it is represented by psi p. Nazar aa reha tuhanu slide de vich, that is psi p. So solute potential psi s nal aur pressure potential karna represent karde haan si psi p nal. Agyo dekhiye beta, that is gravity potential. So component of water potential influenced by effect of gravity on water potential. Jadon gravity jadi hai उस दा वाटर पोटेंशियल दे उपर इन्फ्लुएंस होवे, उस पोटेंशियल नूं, उस प्रेशर नूं असी की कहने दैट इज कॉल्ड एज ग्रेविटी पोटेंशियल.
एंड इट इज रिप्रजेंटेड बाय साई जी. कि रिप्रजेंट करते हैं साई जी ना. सो वाटर पोटेंशियल जो असी कढ़ना हो बच्चों असी तिना का सम टोटल लवेंगे दैट इज साई जी ग्रैविटी पोटेंशियल साई एस दैट इज सॉल्यूट पोटेंशियल साई पी दैट इज प्रेशर पोटेंशियल एंड साई डब्ल्यू इज इक्वल टू वाटर पोटेंशियल. सो वाटर पोटेंशियल कैन बी कैलकुलेटेड बाय सम टोटल ऑफ ग्रेविटी पोटेंशियल सॉल्यूट पोटेंशियल एंड प्रेशर पोटेंशियल. हुण बच्चों असी देखिए कि वाटर एब्जॉर्प्शन जिहड़ा कि साडा मेन टॉपिक है जिस नाल असी रिलेटेड कई टर्म्स कर लिया. इम्बाइबिशन असी डिस्कस की, डिफ्यूजन असी डिस्कस की, ऑसमोसिस असी डिस्कस की, फिर असी प्लाजमोलिसिस डी प्लाजमोलिसिस टर्म्स असी अपने लास्ट लैक्चर विच डिस्कस कीतियां सीगियां. सो अज असी जिहड़ी है टर्म डिफ्यूजन प्रैशर डेफिसिट प्लस असी वाटर पोटेंशियल नूं डिस्कस कीता. ये टर्म्स का पता होना साडे लई बहुत ही जरूरी है. तद ही सानू जड़ी वाटर एब्जॉर्प्शन बाय प्लांट्स किस तरह पानी एब्जॉर्ब करता है, किस तरह पानी प्लांट दे अलग अलग हिस्सों तक पहुँचता है, ये असी तद ही समझ सकते हैं. सो अवर टॉपिक इज़ वाटर एब्जॉर्प्शन. वाटर फ्रॉम सॉयल धरती तो जड़ा पानी प्लांट्स एबजॉर्ब करते हैं बच्चों किस नाल करते हैं दैट इज़ एबजॉर्ब्ड बाय रूट हेयर्स. ए देखो थानू पता होएगा असी अपने लास्ट सेमेस्टर दे विच रूट दी स्ट्रक्चर बारे पढ़िया होया है. उस विच असी ये भी डिस्कस किया होएगा कि रूट हेयर्स प्रेजेंट होंदे ने, रूट हेयर जोन प्रेजेंट है, उस विच रूट हेयर्स बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है. सो वाटर बच्चों सॉयल तो एबजॉर्ब होंदे बाय रूट हेयर्स बाय द प्रोसैस ऑफ ऑसमोसिस. सो वाटर पोटेंशियल जड़ा रूट हेयर दा हुंदा है दैट इज ऑलवेज लैसर दैन सोल्यूशन. सोल्यूशन असी इत्थे किस चीज़ की गल कर रहे हैं, क्योंकि जड़ा पानी है वो सॉयल दे विच प्रेजेंट हुंदा है इन दी फॉर्म ऑफ सोल्यूशन. ते सॉयल बच्चों क्या है, दैट इज़ द अपर वेदर्ड ह्यूमस कंटेनिंग मिनरल वाटर एंड एयर प्रेजेंट इन द अपर लेयर ऑफ अर्थ क्रस्ट. सो इस सॉयल दे विच अपर लेयर जड़ी है वो ग्राउंड वाटर दी दैट इज कॉल्ड एज वाटर टेबल. ते वाटर जड़ा बच्चो प्लांट्स नू अवेलेबल हुंदा है, जड़ा प्लांट्स एब्जॉर्ब करदे ने वो केड़ा पानी हुंदा है दैट इज कैपिलरी वाटर. पानी कई तरह दी फॉर्म दे विच प्रेजेंट हुंदा है, हाइग्रोस्कोपिक वाटर है, ग्रेविटेशनल वाटर है, लेकिन जड़ा प्लांट्स पानी नू एब्जॉर्ब करदे ने वो केड़ा पानी हुंदा है दैट इज़ कैपिलरी वाटर. ये थोनू पता होना बहुत जरूरी है. सो वाटर विच इज़ अवेलेबल टू प्लांट्स दैट इज़ द कैपिलरी वाटर एंड दैट वाटर इज़ प्रेजेंट इन बिटवीन द सॉयल पार्टिकल्स. सॉयल पार्टिकल्स दे विच हुंदा है एंड रूट्स एब्जॉर्ब दिस वाटर थ्रू रूट हेयर. सो रूट्स जड़े हैं किस दे थ्रू एब्जॉर्ब करते हैं, रूट हेयर दे थ्रू. सो बच्चों इस डायग्राम दे विच सानू नज़र आ रहा है कि पानी नू एब्जॉर्ब किया दैट इज बाय मीनस ऑफ द दिस रूट हेयर. उस तो बाद बच्चों फर्स्ट एपीडर्मिस दे विच जाएगा. आपां एनाटमी दे विच डिस्कस किया होया है कि इस दे विच रूट विच की प्रेजेंट हुंदा है, अपर एपीडर्मिस एपीडर्मिस प्रेजेंट है, उहदे नाल ही रूट हेयर्स प्रेजेंट है. उस तो बाद कॉर्टेक्स प्रेजेंट है, उस तो बाद एंडोडर्मिस है, दैन पेरीसाइकल एंड दैन वैसकुलर सिलेंडरस. सो पानी जदों ऑसमोसिस दे राही एबजॉर्ब किया रूट हेयर तो कित्थे जाता है, कॉर्टेक्स. कॉर्टेक्स तो बच्चों एंडोडर्मिस दे विच, एंडोडर्मिस तो कित्थे जाता है दैट गोज इन टू द पेरीसाइकल दैन टू द वैसकुलर सिलेंडर. जाइलम वगैरह दे विच जाता है और फिर उस तो बाद जाइलम तो सारे प्लांट दे पार्ट्स दे विच डिस्ट्रीब्यूट हुंदा है, जिहड़ा कि आपां बाद विच लेटर ऑन डिस्कस करांगे कि पानी उपर किस तरह चढ़दा है. सो वाटर मूवमेंट इन रूट किस तरह हुंदी है बच्चों, तीन पाथवेज है दैट इज एपोप्लास्ट पाथवे, सिम्प्लास्ट पाथवे एंड ट्रांस मैमब्रेन पाथवे. हुण आपां गल कीती कि जिहड़ा पानी है वह एपी जदों एबजॉर्ब कर लिया रूट हेयर तो एपीडर्मिस गया, कॉर्टेक्स गया, एंडोडर्मिस गया, उस तो बाद कित्थे गया पेरीसाइकल एंड दैन फाइनली इन टू जाइलम. सो बच्चो तीन वे दे नाल पानी की मूवमेंट हुंदी है. पहला लईए आपां दैट इज एपोप्लास्ट पाथवे. इहदे विच की हुंदा है कि वाटर जिहड़ा है दैट मूव्स थ्रू द कित्थों मूव करदा है, थ्रू सैल वॉल. ए देखो
सेल वॉल आ नजर आ रही है ब्लू कलर दी। ए जदों पानी सेल वॉल दे थ्रू मूव करता है इस पाथवे नू बच्चों असी की कहने दैट इज कॉल्ड एज एपोप्लास्ट पाथवे। दूसरा ये दैट इज सिमप्लास्ट, केड़ा है सिमप्लास्ट। जदों वाटर मूव करता है बच्चों प्लाज्मोडेस्मेटा, आप ये भी डिस्कस किया होया कि प्लाज्मोडेस्मेटा की हुंदा है, ए साइटोप्लाज्मिक कनेक्शंस है बिटवीन द टू सेल्स। सो जदों आ दिखाई दे रहा थानू स्लाइड दे विच जदों पानी कित्थों मूव करे थ्रू द प्लाज्मोडेस्मेटा प्रेजेंट इन बिटवीन द सेल वॉल्स तां इस पाथवे नू असी की कहने हां दैट इज कॉल्ड एज सिमप्लास्ट पाथवे। तीसरा देखिए दैट इज द ट्रांस मैमब्रेन वे। वाटर बच्चों जदों एंडोडर्मिस दे विच पहुंचता है आ थानू नजर आ रहा है दैट इज द कैस्पेरियन स्ट्रिप्स। टेंजेंशियल वॉल्स दे विच की हुंदियां ने कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हुंदियां ने। एक एक्सपीरियंस टिप्स बच्चों कादियां बनिया हुई हुंदियां ने सुबेरिन नाम दे फैटी सबस्टांस तो। सो वाटर जड़ा है ब्लॉक हो जाता है जदों कॉर्टेक्स तो एंडोडर्मिस दे विच जाता है। कादे कारण ब्लॉक हो जाता है ड्यू टू द कैस्पेरियंस टिप्स प्रेजेंट इन द टेंजेंशियल वॉल्स ऑफ द एंडोडर्मिस। सो वाटर बच्चों फिर जदों ब्लॉक हो गया तो यह दो मैमब्रेनस राही मूव करता है, आ देखो दिखाई हुई है। सो दैट गोज थ्रू दिस ए जड़ा है मैमब्रेनस राही पास होना शुरू हो जाता है तो उसनू असी की कहने हैं दैट इज कॉल्ड एज द ट्रांस मैमब्रेन वे। जदों प्लाज्मा मैमब्रेन दे थ्रू निकलना शुरू हो जाता है दैट इज कॉल्ड एज द ट्रांस मैमब्रेन वे। सो तीन तरह के नाल मूवमेंट होगी, एपोप्लास्ट पाथवे, सिमप्लास्ट पाथवे, ट्रांस मैमब्रेन पाथवे। एपोप्लास्ट वैन वॉटर मूव्स थ्रू सेल वॉल, सिमप्लास्ट वैन वॉटर मूव्स थ्रू प्लाज्मोडेस्मेटा, then transmembrane when water from cortex is obstructed by the Casparian strips present in the endodermis, then water crosses the membranes from each cells. So do membranes nu oh cross karda hai, pehla enter karda hai fir bahar nikalda hai dusre cell vich janda hai. So that is the water movement in root, root vich water movement kis tarah hundi hai. Hun bachcho assi dekhiye kyunki thonu gallan da pata hona bahut zaruri si. हुण असी अपने मेन टॉपिक ते आने हैं मैकेनिज़म ऑफ वाटर एब्जॉर्प्शन। किस तरह पानी दी एब्जॉर्प्शन हुंदी है, किस तरह रूट हेयर्स पानी नू एब्जॉर्ब कर दियां ने सॉयल तो। बच्चों दो तरह हुंदा है दैट इज एक्टिव एब्जॉर्प्शन, सैकेंड जिहड़ा है बच्चों दैट इज द पैसिव एब्जॉर्प्शन। फर्स्ट आपां लईए एक्टिव एब्जॉर्प्शन। ए एब्जॉर्प्शन जिहड़ी है दैट इज मेनली बेस्ड अपॉन एक्टिविटीज़ which are taking place in root only. A absorption ਲਈ ਕੋਈ ਵੀ process ਜਿਹੜੀ ਕਿ shoot ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, stem ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਬੱਚੋ responsible ਨਹੀਂ ਹੈ। So active absorption ਕਾਹਦੇ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, that is only due to the activities which are taking place in root only. ਬੱਚੋ ਇਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ active absorption, that is osmotic active absorption and non-osmotic active एब्जॉर्प्शन। सो पहला आप लैने ऑसमोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन। एक्टिव जड़ी है ऑसमोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन जड़ी है उस विच मैटाबॉलिक एनर्जी इज नॉट यूटिलाइज्ड डायरेक्टली। सो इत्थे मैटाबॉलिक एनर्जी जड़ी है दी नीड नहीं हुंदी, डायरेक्टली नहीं यूज हुंदी। सो मैटाबॉलिक एनर्जी जड़ी है वो कित्थे यूज हो जाती है, दैट इज यूज्ड इन एब्जॉर्प्शन एंड एक्यूमुलेशन ऑफ साल्ट्स। वो सिर्फ एक्यूमुलेशन और एब्जॉर्प्शन जदों साल्ट्स दी हुंदी है उस वास्ते इस दे लई ए एनर्जी जड़ी है जरूरी है। सो बच्चों ये जड़ी प्रोसेस है किवें पानी सॉयल तो रूट्स दे विच आंदा है, रूट हेयर्स दे विच जांदा है, ए मेनली किस प्रोसेस कारण है, क्योंकि असी टर्म यूज की है ऑसमोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन। इट मीनस वाटर एब्जॉर्प्शन जड़ी रूट हेयर्स करनगे सॉयल तो वह किस कारण करनगे ड्यू टू ऑसमोसिस। सो ऑसमोसिस आप पहले ही कह चुके हैं कि की है, इट इज़ द मूवमेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल्स फ्रॉम डल्यूट सॉल्यूशन टू द कंसनट्रेटिड सॉल्यूशन when the two solutions are separated by means of semi permeable membrane.
So osmosis jadi hai, that is due to difference in concentration of cell sap in root hair and salt solution. So osmosis kade karan ho rahi hai ithe, root hairs kime pani absorb kar rahe hain, dekho diagram de vich. So ede aale duale kya hai, water hai, nazar aa rahe sanu, that is the root hair, ithe jada hai, this is the soil water. So pani kime hona absorb, that is due to osmosis, that means there will be difference in concentration of cell sap, root hair de jade cell sap hai, ode vich concentration kedi hai, kinni hai, te salt solution ch kinni hai, o de difference karan jada hai, water absorb hoega, naturally ki hoega ki bar jada hai, pani jada hai, solvent molecules bar ki ne jada ne, ते सेल सैप दे अंदर जड़ा वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो काटने, सो इधर मतलब बारों सोयल वाटर तो जड़ा वाटर है दैट विल मूव इनटू द रूट हेयर, हम देख रहे हो तो सही दैट इज़ द रूट हेयर, ए रूट हेयर है इत्थो पानी जड़ा है ए नाल बार कीने दे आर द सोयल पार्टिकल्स आ नजर आ रहे हैं सानू सोयल पार्टिकल्स हैं, सो वाटर इज गोइंग इनसाइड दिस रूट हेयर जिथों की ए फिर अगे कॉर्टेक्स एंडोडर्मिस पेरीसाइकल ते फाइनली आ जाइलम नजर आ रहा सानू जाइलम दे विच मूव कर जाएंगे, सो जदों ऑस्मोसिस दी प्रोसेस दे नाल वाटर एब्जॉर्प्शन हो रही है दैट इज कॉल्ड एज द ऑस्मोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन. हुन देखिए बच्चों सेकंड पार्ट दैट इज नॉन ऑस्मोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन. नॉन ऑस्मोटिक इट मीन्स इट डज नॉट इन्वॉल्व एनी प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस. ए ऑस्मोसिस दी प्रोसेस नू नहीं इन्वॉल्व करेगा. इत्थे की होएगा कि वाटर दैट इज एब्जॉर्ब्ड बाय एक्सपेंडिचर ऑफ मेटाबॉलिक एनर्जी. इत्थे पानी जड़ा एब्जॉर्ब होएगा दैट इज ड्यू टू द यूटिलाइजेशन ऑफ द मेटाबॉलिक एनर्जी. असी पिछले च की क्या ऑस्मोटिक एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन च की क्या कि उत्थे मेटाबॉलिक एनर्जी जड़ी है वो डायरेक्टली नहीं यूज हुंदी, वो सिर्फ एब्जॉर्प्शन ते एक्यूमुलेशन ऑफ साल्ट्स ले यूज हुंदी है. नॉन ऑस्मोटिक दे विच पानी सिर्फ मेटाबॉलिक एनर्जी दे यूटिलाइजेशन दे ऊपर दे नाल एब्जॉर्ब होएगा. सो बच्चों क्योंकि ऑस्मोसिस नहीं हो रही, वाटर इज एब्जॉर्ब्ड अगेंस्ट कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट. ए कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट दे अगेंस्ट भी हो सकता है, जिवें कि असी क्या कि क्यों कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट क्रिएट हो रहा सीगा कि जदों वाटर मूव करदा ऑस्मोसिस असी की कही सीगी कि वाटर कित्थों मूव करदा फ्रॉम डाइल्यूट सॉल्यूशन टू कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन थ्रू अ सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन दैट इज इन अकॉर्डेंस टू द कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट. लेकिन इत्थे पानी जड़ा एब्जॉर्ब होएगा नॉन ऑस्मोटिक, इत्थे एनर्जी इसने यूटिलाइज कर लेनी है, सो वाटर इज एब्जॉर्ब्ड अगेंस्ट कंसेंट्रेशन ग्रेडियंट. ते बच्चों ये जड़ी एनर्जी है ये किवें आंदी है दैट ऑलवेज कम्स फ्रॉम मेटाबॉलिक एक्टिविटीज ऑफ द रूट सेल्स. रूट सेल्स दे विच जड़ियां मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है जिवें रेस्पीरेशन वगैरह है ओदे नाल ये एनर्जी जड़ी है प्लांट्स नू मिलदी है रूट्स नू मिलदी है जिस दे नाल जिस एनर्जी नू यूटिलाइज करके पानी नू एब्जॉर्ब करदे ने फ्रॉम सॉइल. सो इस प्रोसेस दे विच बच्चो ऑस्मोसिस नहीं होनी दैट इज नॉन ऑस्मोटिक वाटर एब्जॉर्प्शन. नेक्स्ट है बच्चों दैट इज द पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन. पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन क्या है, इन दिस रूट डज नॉट टेक एक्टिव पार्ट इन प्रोसेस. रूट जड़ी है इस दे विच इस प्रोसेस दे विच एक्टिव पार्ट नहीं प्ले करेगी. कौन रोल प्ले करेगा, क्योंकि रूट तो एब्जॉर्ब रूट का मेन काम की है पानी नू एब्जॉर्ब करना, बट इट डज नॉट टेक एक्टिव पार्ट इन प्रोसेस. ए एक्टिव पार्ट जड़ा है नहीं करदी, लेकिन ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਰੂਟ ਦੀਆਂ ਐਕਟਿਵ ਐਬਜ਼ਾਰਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੀ ਰੂਟ ਦੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੈ. ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਰੂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਪਾਣੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਐਬਜ਼ਾਰਬ ਹੋਣਾ, ਸੋਇਲ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਐਬਜ਼ਾਰਬ ਹੋਏਗਾ. ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸ਼ੂਟ ਦੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਐਕਟਿਵ ਐਬਜ਼ਾਰਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੂਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ੂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਉੱਪਰ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ. लेकिन हुन पैसिव वाटर एब्जॉर्प्शन जैसी कह रहे हैं कि रूट डज नॉट टेक एक्टिव पार्ट इन प्रोसेस एंड दिस प्रोसेस स्टार्ट्स इन शूट थ्रू ट्रांसपीरेशन. सो एक कादे कारण हो रही है कि शूट दे विच जड़ियां एक्टिविटीज हुंदियां हैं उस दे कारण जड़ी है ए वाटर एब्जॉर्प्शन हुंदी है. सो बच्चों
जड़े शूट्स हैं उन्हां दे विच या लीव्स जड़े हैं उन्हां दे विच एक प्रोसेस कैरी आउट हुंदी है जिसनों असी कहने हैं ट्रांसपीरेशन. वट इज़ ट्रांसपीरेशन? ट्रांसपीरेशन क्या है? इट इज़ द लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर मेनली फ्रॉम द लीव्स. पत्तियां तो जदों पानी लूज हो जाए, लीव्स लेकिन क्यूटिकल तो भी हुंदा है और बार्क तो भी कुछ जड़ा है पानी लूज हुंदा है, लेकिन मेन जड़ा पानी है 85% जड़ा लॉस है वाटर दा, दैट इज थ्रू द ट्रांसपीरेशन. सो एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट्स जड़े हैं बच्चों, दे लूज वाटर थ्रू द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपीरेशन. सो वाटर इज लॉस थ्रू ट्रांसपीरेशन फ्रॉम लीव्स. सो रूट हेयर्स जड़े हैं दे एक्ट एज ऑस्मोटिक सिस्टम. ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਕੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੂਟ ਹੇਅਰਸ ਹੈ ਦੇ ਐਕਟ ਐਸ ਆਸਮੈਟਿਕ ਸਿਸਟਮ, ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਰੂਟ ਹੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੱਚੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਦੇਅਰ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਅ ਸੈੱਲ ਵਾਲ. ਕੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈ? ਸੈੱਲ ਵਾਲ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈ, ਸਾਈਟੋਪਲਾਜ਼ਮ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈ, ਆਸਮੋਟਿਕਲੀ ਐਕਟਿਵ ਸੈੱਲ ਸੈਪ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੈ. ਔਰ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ, ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਬੱਚਿਓ ਕਿ ਸੋਇਲ ਵਾਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ that is always negative, that is 0.1 to 0.3 bars de vich hunda hai. That means jada soil water hai os da jada water potential hai that is always high, te pani kitho move karna hai high to low water potential wal. So apa hun hi gal karke hate hain ki transpiration di process pattiyan vich mainly hundi hai. Transpiration kya hai? Loss of water. So bachcho jadon pani ਬਾਹਰ ਗਰਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਬਾਹਰ ਡਰਾਈ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਮੂਵ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਲਿਕੁਇਡ ਨੇ, ਗੈਸਿਸ ਨੇ ਜਾਂ ਸੋਲਿਊਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਨੇ, ਫਰੋਮ ਦੇਅਰ ਹਾਈ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਲੋ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ. ਸੋ ਬਾਹਰ ਕੀ ਹੈ? ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਘੱਟ ਹੈ, ਡਰਾਈ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ ਹੈ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਮੋਇਸਚਰ ਘੱਟ ਹੋਏਗੀ, ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਪੱਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਟਰ ਵੇਪਰਸ ਦੀ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ, ਡਿਫਿਊਜ਼ ਕਰੇਗਾ. ਸੋ ਬੱਚੋ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪੱਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਮੀਜ਼ੋਫਿਲ ਸੈਲਸ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਡੈਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਏਗੀ. ਸੋ ਉਹ ਡੈਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਜ਼ਾਇਲਮ ਤੋਂ ਮੀਜ਼ੋਫਿਲ ਸੈਲਸ ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ. ਸੋ ਵਾਟਰ ਡੈਫੀਸ਼ੈਂਸੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਗਈ. ਸੋ ਐਜ਼ ਅ ਰਿਜ਼ਲਟ ਟੈਂਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਕ੍ਰੀਏਟਿਡ ਇਨ ਵਾਟਰ ਕੋਲਮ ਇਨ ਜ਼ਾਇਲਮ. ਜ਼ਾਇਲਮ ਦੇ ਵਾਟਰ ਕੋਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਂਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਵਾਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਾਟਰ ਦੀ ਕਮੀ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਰੇ ਸੈਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਕੀ ਹੈ? ਸੋਇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ? ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ. ਸੋ ਵਾਟਰ ਇਜ਼ ਐਬਜ਼ੋਰਬਡ ਫਰੋਮ ਸੋਇਲ. ਸੋ ਇਹ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਵਾਟਰ ਐਬਜ਼ੋਰਬਡ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਵਾਟਰ ਟ੍ਰਾਂਸਪਾਇਰਡ. ਜਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਲੂਜ਼ ਹੋਇਆ ਉਨੀ ਹੀ ਅਮਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੁਅਲੀ ਪਾਣੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਾ? ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋ ਜਾਣਾ. ਸੋ ਵਾਟਰ ਫਰੋਮ ਸੋਇਲ ਮੂਵਸ ਇਨ ਟੂ ਰੂਟ ਹੇਅਰ ਸੈੱਲ ਐਂਡ ਵਾਟਰ ਡਜ਼ ਨੋਟ ਪਾਸ ਇਨ ਟੂ ਇਟਸ ਵੈਕਿਊਲ, ਇਨਸਟੈਡ ਇਟ ਪਾਸਿਸ ਥਰੂ ਐਪੋਪਲਾਸਟ. ਹੁਣੇ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਮਪਲਾਸਟ, ਕੋਰਟੈਕਸ, ਐਂਡੋਡਰਮਿਸ, ਜ਼ਾਇਲਮ. ਐਂਡ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਵੈਰੀ ਲੋ ਵਾਟਰ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਡਿਊ ਟੂ ਟੈਂਸ਼ਨ ਅੰਡਰ ਵਿੱਚ ਵਾਟਰ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਇਨ ਦੈਮ ਕੋਜ਼ਡ ਬਾਏ ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ. ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ. ਸੋ ਇਹ ਮੈਥਡ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਰੂਟ ਨੇ ਕੋਈ ਐਕਟਿਵ ਪਾਰਟ ਪਲੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੂਟ ਹੈ, ਸ਼ੂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਟ੍ਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪਾਣੀ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋਇਆ. ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ? ਦੈਟ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਐਜ਼ ਪੈਸਿਵ ਵਾਟਰ ਐਬਜ਼ੋਰਪਸ਼ਨ. ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਹੋਪ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਟਿਵ ਅਤੇ ਪੈਸਿਵ ਵਾਟਰ ਐਬਜ਼ੋਰਪਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਏਗੀ. ਆ ਬੱਚੋ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ 0.1 ਤੋਂ ਆ -10 ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਜ਼ਾਇਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ. ਸੋ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰੋਂ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏਗਾ? ਲੈੱਸ ਨੈਗੇਟਿਵ ਟੂ ਮੋਰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਏਗਾ. ਸੋ ਵਾਟਰ ਫਰੋਮ ਦਿਸ ਸੋਇਲ ਇਨ ਟੂ ਦ ਰੂਟ ਹੇਅਰ, ਦੈਨ ਇਨ ਟੂ ਕੋਰਟੈਕਸ, ਦੈਨ ਇਨ ਟੂ ਐਂਡੋਡਰਮਿਸ, ਦੈਨ ਪੈਰੀਸਾਈਕਲ ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਇਨ ਟੂ ਜ਼ਾਇਲਮ. ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵਾਟਰ ਵੇਪਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਟੋਮੈਟਾ ਦੇ ਥਰੂ ਲੂਜ਼ ਹੋਣਗੇ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟੈਂਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਏਗੀ ਜ਼ਾਇਲਮ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇੰਟਰਕੁਨੈਕਟਿਡ ਹੈ. ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ? ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਰੂਟ ਹੇਅਰ ਦੇ ਥਰੂ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ. ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਏਸੈਂਟ ਆਫ ਸੈਪ. ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏਸੈਂਟ ਆਫ ਸੈਪ ਦੀ. ਵਟ ਇਜ਼ ਏਸੈਂਟ ਆਫ ਸੈਪ? ਅਪਵਰਡ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਵਾਟਰ
from root to top of plant. Upward movement of water from root to top of plant. हुने आपा पिछली स्लाइड दे विच देखिया कि root तो पानी absorb होया epidermis, cortex, endodermis, pericycle, finally xylem. Xylem फिर leaves दे विच भी xylem है, interconnected है. So पानी ऊपर move कर गया इसनु असी की कहने है, that is called as ascent of sap. So xylem जड़ा main path है which is responsible for ascent of water. पानी दे ऊपर चढ़न विच सब तो ज़्यादा role कौन play करता है? Xylem. So बच्चों different theories जड़ियाँ ने ascent of sap दियाँ दितियाँ गई हैं, that is vital force theory, root pressure theory, cohesion tension theory. So vital force theory. Vital force theory जड़ी है बच्चों, वो की explain कर दी सी कि upward movement of जड़ी water है, that always takes place due to activity of living cells of plant bordering xylem. Xylem de jade aale dwale living cells present ne, border karde ne, unna de karan jadi upward movement hundi hai. O ki hai, that is the vital force theory. A scientist si Goldwes ki, osne kya ki ascent of sap kado hunda hai, jadon xylem parenchyma de living cells ते medullary rays दे cells दे विच osmotic pressure दे विच difference आ जाए. पानी absorption दे कारण जड़ा osmotic pressure दे नाल विच difference आ जांदा है, उस दे कारण जड़ा है पानी upward direction विच pump हुंदा है. लेकिन बच्चों ये जड़ियां theory सिगियां ए successful नहीं होईयां. ऐसे तरह बोस सी जिसने क्या कि living cells of innermost layer of cortex just outside endodermis दे शो rhythmatic pulsations. ओही गल है कि pulsations सिगियां जड़ियां की water नू pump करन दे विच helpful सिगियां. बच्चों असी main अपनी theory ले लग गया cohesion tension theory. ए डिक्सन एंड जॉली ने एक्सप्लेन की थी सी. हुने मैं इसका कुछ पार्ट एक्सप्लेन कर चुकी हैं, इसे कारण मैं थोनू एक्सप्लेन करन लगी हैं. व्हाट इज कोहिजन? कोहिजन क्या है? म्यूचुअल अट्रैक्शन बिटवीन वाटर मॉलिक्यूल्स. पानी दे मॉलिक्यूल्स विच आपस दी अट्रैक्शन नू असी की कहने हैं? कोहिजन. दूसरी है बच्चों एडहीजन. एडहीजन की हुंदा है एफिनिटी ऑफ वाटर टू लिग्निन एंड सेलुलोज ऑफ वॉल्स ऑफ ट्रेकीड्स एंड वेसल्स ऑफ साइलम. लिग्निन ते सेलुलोज दी एफिनिटी किदे वल होना? पानी वल होना. पानी दे मॉलिक्यूल्स नू अट्रैक्ट कर लेना अपने वल, उस नू असी बच्चों की कहने हैं, दैट इज एडहीजन. बच्चों जाइलम वेसल्स आपां हुणे डायग्राम च देखिया सी कि ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स हैं जिहड़ा की फॉर्म करदियां ने कंटीन्यूअस चैनल, ते वाटर कॉलम जिहड़ा है दैट इज कंटीन्यूअस एंड कैन नॉट बी पुल्ड अवे फ्रॉम जाइलम वॉल्स ड्यू टू कोहिजिव एंड एडहीसिव प्रॉपर्टीज. वाटर कॉलम कंटीन्यूअस रहिंदा है. हुने मैं थोनू दस्या कि ट्रांसपीरेशन दी प्रोसेस जड़ी है वो हुंदी रहिंदी है. सो ट्रांसपीरेशन पानी जड़ा है वो कैरी आउट हुंदा है ट्रांसपीरेशन कारण. आपा डिटेल च गल कीती कि ड्राई एटमॉस्फेयर जड़ा है जदों बार होएगा, बार गर्मी दा मौसम होएगा, मॉइस्चर नहीं होएगी, तो पानी कित्थों जांदा है बच्चों? मीजोफिल सेल्स स्टोमेटा दे थ्रू जड़ा है मीजोफिल सेल्स तो बार वल नू डिफ्यूज करेगा. सो दे नाल की होएगा? उत्थे पानी दी कमी आ गई मीजोफिल सेल्स दे विच. डीपीडी डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट जड़ा है वाटर दा वो की हो जाएगा? दैट विल इनक्रीज. एंड वाटर बच्चों की होएगा एडजेसेंट सेल्स तो, मीजोफिल सेल्स दे नाल होर सेल्स भी पए ने, उत्थों पानी किधर मूव करेगा? मीजोफिल सेल्स, क्योंकि कमी होगी. पानी ने कित्थों जाना है? फ्रॉम इट्स हायर कंसेंट्रेशन टू लोअर कंसेंट्रेशन. सो एडजेसेंट सेल्स तो पानी किधर मूव करेगा? मीजोफिल सेल्स ना. फिर ओदे नाल थोनू ए भी दस्या सी डायग्राम दे विच कि जाइलम दे नाल कनेक्टेड है. सो बच्चों जदों ट्रांसपीरेशन होएगी तो की होएगा? टेंशन जड़ी है वो जाइलम दे विच क्रिएट हो जाएगी. देखो डायग्राम दे विच ध्यान दे नाल. सो ए जड़ा है पानी लूज हो गया स्टोमेटा दे थ्रू, स्टोमेटा दे थ्रू लूज होया. ए किन्ना कनेक्टेड है? दैट इज कनेक्टेड टू द जाइलम. ते ए फिर किन्ना कनेक्टेड है? दैट इज कनेक्टेड टू द पेरीसाइकल, एंडोडर्मिस, दैन कॉर्टेक्स एंड फाइनली टू द रूट हेयर. सो जदों पानी बाहर गया, पानी कित्थों मूव होया? इत्थे घट गया पानी, इत्थे आ गया पानी, ते फिर जाइलम दे विच जड़ा है एक, क्योंकि जाइलम कॉलम की है एक कॉन्टीन्यूस कॉलम है एडहिसिव एंड कोहिजिव प्रॉपर्टीज के कारण. सो पानी नहीं जाएगा, पानी ब्रेकअप नहीं होएगा, लेकिन एक खिंचया जाएगा, अंडर टेंशन आ जाएगा. सो जदों अंडर टेंशन आ गई कोई चीज़ तो ये नाल की होएगा बच्चों कि
ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾਣੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਖਿੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਾਰਟੈਕਸ ਐਂਡੋਡਰਮਿਸ ਪੈਰੀਸਾਈਕਲ ਫਾਈਨਲੀ ਰੂਟ ਹੇਅਰਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਕਰਨਗੀਆਂ ਸੋ ਇੱਕ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਕਾਲਮ ਬਣਦਾ ਜਾਏਗਾ ਜਿਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਦਾ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਕੋਹੀਜ਼ਨ ਟੈਂਸ਼ਨ ਥਿਅਰੀ ਸੋ ਪਾਣੀ ਕਦ ਨਾਲ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਕਰਦਾ ਹੈ ਡਿਊ ਟੂ ਟਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਪੁੱਲ ਟਰਾਂਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜੀ ਪੁੱਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਈ ਟੈਂਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹੇਗਾ ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਦ ਏਸੈਂਟ ਆਫ ਸੈਪ ਆਈ ਹੋਪ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਏਗੀ ਥੈਂਕ ਯੂ